हेलो फ्रेंड्स, अगर MIUI 12 के अपडेट होने के बाद आपके भी फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, मींस रेडमी या फिर किसी भी दूसरे ब्लूटूथ नेक बैंड को आप जब कनेक्ट करते हो तो वन साइड में तो साउंड अच्छे से आता है, बट दूसरी वायर में साउंड अच्छे से नहीं आता है। मींस या तो लो आएगा या बिल्कुल नहीं आएगा। तो उसके लिए आप एक सेटिंग है जो आप यूज़ में ले सकते हो, जो MIUI 12 में अपडेट हुई है। ठीक है, अगर मे बी योर प्रॉब्लम इज़ ऑल्सो सोल्व, तो आपको क्या करना है, आपको जस्ट अपने सेटिंग्स में जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है, सेटिंग पे क्लिक करना है। इसमें आपको सेटिंग्स में सर्च करना है हियरिंग। ओके, तो जो फर्स्ट वाला हियरिंग आपको इस पर क्लिक करना है। तो इसमें आपको देखना है मोनो ऑडियो कंबाइंड चैनल व्हेन प्लेइंग ऑडियो। तो नीचे आपको दिख रहा है ऑडियो बैलेंस, ये लेफ़्ट और राइट का कॉम्बिनेशन है। अगर आपकी ये सेटिंग ख़राब है तो ये आपका वन साइड में साउंड आएगा पर दूसरी साइड में साउंड नहीं आएगा। आपको ये वाली सेटिंग को यहाँ भी नहीं रखना है, यहाँ भी रखना है, एकदम सेंटर में रखना है। क्योंकि अगर आप ये लेफ़्ट की तरफ करोगे तो लेफ़्ट में साउंड आएगा बट राइट में नहीं आएगा। अगर आप इसको राइट में करोगे तो राइट में साउंड आएगा बट लेफ्ट में नहीं आएगा। तो आपको इसको एकदम मिड में रखना है ताकि बैलेंस रहे साउंड। ठीक है, आपको अपने नेक बैंड को ब्लूटूथ से कनेक्ट करवा लेना है फ़ोन से, और कोई भी एक म्यूज़िक प्ले कर लेना है। उसके बाद आप इस सेटिंग को यूज़ करके देख सकते हो। आपको मिड में रखोगे तो दोनों तरफ साउंड आएगा, बट थोड़ा सा अगर लेफ्ट में हुआ तो लेफ्ट में साउंड आएगा, राइट में नहीं आएगा। राइट में हुआ तो लेफ्ट में साउंड नहीं आएगा, राइट में आएगा। अगर इससे भी नहीं होता है तो आप मोनो को ये ऑफ रखना है वैसे तो नॉर्मली, बट अगर नहीं आता है तो आप इसको ऑन करके भी मिड में कर सकते हो। ठीक है, मे बी योर प्रॉब्लम इज ऑल्सो सोल्व। मेरे रेडमी नोट 7 में ये प्रॉब्लम आई थी तो मैंने इस सेटिंग से उसको ठीक कर लिया था। हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम भी इस सेटिंग से ठीक हो जाए। ठीक है, आप ये बिल्कुल करके देखिए अपने फ़ोन में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ओके, थैंक यू।